रुको देखते कौन जीत पाता है, इंडिया या पाकिस्तान। जो डाल पाएगा सबसे ज्यादा बॉल्स वो जीत जाएगा। लेट्स सी कौन जीत पाता है। गाइस मुझे तो लग रहा है पाकिस्तान जीत जाएगा। देखा, पाकिस्तान जीत जाएगा। लेट्स सी पाकिस्तान जीत पाता है कि नहीं। अरे गाइस इंडिया भी किसी से कम नहीं। अरे देखते हैं कौन जीता है, मगर उसको देखने से पहले अगर आपको पाकिस्तान से प्यार है तो कमेंट में आई लव पाकिस्तान लिखे आप किस कंट्री से कमेंट में ज़रूर बताएं। लेट्स सी कौन जीत पाता है। और ये का गाइस पाकिस्तान जीत गया। सब्सक्राइब फॉर पाकिस्तान, सब्सक्राइब।